बहुत समय पहले एक छोटे से गांव में एक किसान रामू रहता था। रामू गरीब था, लेकिन उसके पास एक गाय थी जिसका नाम गंगा था। गंगा एक बहुत ही सुंदर सफेद रंग की गाय थी। वह रोज खेतों में चरती, हरी घास खाती और रामू के घर बहुत सारा दूध देती थी। रामू उसी दूध को बेचकर अपना और अपनी पत्नी का गुजारा करता था। गांव के लोग भी गंगा के दूध को पसंद करते थे, क्योंकि वह बहुत ही पौष्टिक और मीठा था। गंगा न सिर्फ एक आम गाय थी, बल्कि वह बहुत समझदार और दयालु थी। वह रामू की आर्थिक स्थिति को समझती थी और जितना हो सके उसे मदद करती थी। रामू भी गंगा का बहुत ख्याल रखता था, उसे प्यार से दुलारता और समय समय पर उसकी देखभाल करता था। गंगा रामू की सबसे बड़ी संपत्ति थी और उसकी जीविका का मुख्य साधन भी। एक दिन गांव में भारी अकाल पड़ा। महीनों तक बारिश नहीं हुई, जिससे गांव के सारे खेत सूख गए और खाने पीने की कमी हो गई। जानवरों के लिए घास पानी का संकट हो गया और रामू भी परेशान हो गया कि अब वह गंगा को कैसे खिलाएगा। गंगा का स्वास्थ्य भी धीरे धीरे खराब होने लगा, लेकिन वह फिर भी रोज रामू को दूध देती रही। गांव के हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे थे। गांव के कुछ लोगों ने अपने जानवरों को बेचना शुरू कर दिया, क्योंकि उन्हें खिलाने के लिए कुछ नहीं था। एक दिन रामू के पास एक धनी व्यापारी आया, जिसने गंगा को खरीदने की पेशकश की। उसने कहा, तुम्हारे पास अब घास पानी नहीं है। अगर तुम गंगा को मुझे बेच दो, तो मैं तुम्हें अच्छे पैसे दूंगा। इन पैसों से तुम अपनी स्थिति सुधार सकते हो। रामू ने व्यापारी की बात सुनी और सोच में पड़ गया। वह जानता था कि गंगा के बिना उसका जीवन बहुत मुश्किल हो जाएगा, लेकिन गंगा को बेचने का ख्याल उसे बहुत दुखी कर रहा था। गंगा उसके लिए सिर्फ एक गाय नहीं थी, बल्कि परिवार का हिस्सा थी। लेकिन जब रामू ने देखा कि गंगा भी भूख से कमजोर हो रही है, तो उसने आखिरकार गंगा को बेचने का फैसला कर लिया। उसने सोचा कि व्यापारी गंगा को अच्छी देखभाल देगा। गंगा ने भी रामू की आंखों में दुख देखा, लेकिन वह कुछ नहीं कह सकती थी। वह रामू के फैसले को समझ गई और चुपचाप सहन कर गई। अगले दिन व्यापारी गंगा को ले जाने आया। रामू की आंखों में आंसू थे, लेकिन उसने खुद को संभाला। जब गंगा जाने लगी, तो उसने रामू के घर की ओर एक आखिरी बार देखा। वह जानती थी कि वह रामू के लिए कितनी महत्वपूर्ण थी, लेकिन अब वह उसके बिना ही जीने का